पुरुष के पद चिन्हों पर पर्वत पर्वत चढ़े कदम, मस्तक ऊंचा करने वाले कदम ताल में बढ़े कदम। विजय शंख बजाते हैं हम, कीट जीत का गाते हैं हम, कसम वतन की खाते हैं हम, अपना शीश उठाते हैं हम। पीछे हटना जो न जाने, कदम कदम पे लड़े कदम। धड़ से मस्तक भले विदा हो, हर जर्रे पे अड़े कदम। दिल में भारत बसा हुआ है, छाती में खंजर धंसा हुआ है, कड़ा सिकंजा कसा हुआ है, जिसमें बैरी फंसा हुआ है। बैरी को सीमा में बढ़ते नहीं देख सकते खड़े कदम, हिंसा की लंका में सुदृढ़ अंगद जैसे खड़े कदम। दुश्मन को फौलाद हामी है, शेर की औलाद हामी है, माँ का आशीर्वाद हामी है, भट्टी की फौलाद हामी है। आसमान को पीछे छोड़ो, आसमान से बड़े कदम, सीना पत्थर चट्टानों का फौलाद से मड़े कदम। बिजली से अंग अंग में है मौत रखी संग संग में, बन जाते हैं काल जंग में, रंगे हैं हम लाल रंग में। बीच जंग में रक्त से लिखा है पाठ युद्ध का पढ़े कदम, अदम्य साहस विश्व विजय का कीर्तिमान करे कदम।